বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। ইন দ্য নেম অফ আল্লাহ দ্য মোস্ট মার্সিফুল এন্ড গ্রেটফুল। আসসালামু আলাইকুম ডিয়ার স্টুডেন্ট, মাই নেম ইজ মুসাফ আজম। আর আজ কি ভিডিও মে হম কর্টিকো স্টেরয়েডস কো ডিসকাস করেঙ্গে। কর্টিকো স্টেরয়েড ফার্মাকোলজি ফোর্থ সেমিস্টার কা এক ইউনিট হ্যায়। আজ কি ভিডিও মে হামারে জো অবজেক্টিভস হ্যায় ওয়ো হ্যায়, বাই দ্য কমপ্লিশন অফ দিস সেকশন দ্য লার্নার্স উইল বি এবল টু ডিসকাস দ্য অ্যাকশন, ইন্ডিকেশন, সাইড এফেক্ট এন্ড কন্ট্রা ইন্ডিকেশন অফ এক্সোজেনাস কর্টিকোস্টেরয়েডস। কর্টিকোস্টেরয়েডস ও হরমোন হ্যায় জো হামারে বডি মে মৌজুদ এড্রিনাল গ্ল্যান্ড সে সিক্রিট হতে হ্যায়। জব ইয়ে হামারে বডি মে খুদ সিক্রিট হতে হ্যায় তো ইয়ে এন্ডোজেনাস কর্টিকোস্টেরয়েডস হ্যায়। এক্সোজেনাস কর্টিকোস্টেরয়েডস ও হ্যায় জো বাহির কিসি কম্পানি মে বননে কে বাদ হম উসকো ইউজ করতে হ্যাঁ, হামারে বডি কাজ হিসা নেই হতা, হম ইসকো বাহির সে এডমিনিস্টার করতে হ্যাঁ। তো আগে হম ইয়ে বাহির সে এডমিনিস্টার কর রে, ই কিস তরহ সে হামারে বডি মে আপনা একশন শো করেঙ্গে, কোন সে সিচুয়েশনস হ্যায় জিসমে হম ইনকো ইউজ করেঙ্গে, এন্ড ইসকে সাইড এফেক্ট কোন সে হো সকতে হ্যাঁ, এন্ড ও কোন সে সিচুয়েশনস হ্যায় জিনমে হাম ইনি এক্সোজেনাস কর্টিকোস্টেরয়েড কো ইউজ নেই কর সকতে। ডিসকাস দ্য অ্যাকশন, ইন্ডিকেশন, সাইড এফেক্ট এন্ড কন্ট্রা ইন্ডিকেশন অফ এক্সোজেনাস এন্ড্রোজিন থেরাপি। সিমিলারলি ইহি এড্রিনাল গ্ল্যান্ড হামারে বডি মে মেল সেক্স সে রিলেটেড এন্ড ফিমেল সেক্স সে রিলেটেড হরমোন সিক্রিট করতা হ্যায় জিনকো হাম এন্ড্রোজিন কেতে হ্যায়। ইয়ে এন্ড্রোজিন আগর হামারে বডি মে সহি সে প্রোডিউস নেই হো রহে তো হাম বাহির সে জিনকো হাম এক্সোজেনাস এন্ড্রোজিন কেতে হ্যায় ও দেতে হ্যায়। আগর হাম ও ইউজ কর রহে তো কিস তরহ সে ও হামারে বডি কে অন্দর আপনা অ্যাকশন শো করতে হ্যায়, কোন সে সিচুয়েশন মে হাম উনকো ইউজ করেঙ্গে, উনকে পসিবল সাইড এফেক্ট কোন সে হো সকতে হ্যায়, এন্ড কোন সে এসে সিচুয়েশনস হ্যায় জিনমে হাম ইনি এক্সোজেনাস এন্ড্রোজিন কো ইউজ নাই কর সকতে। ডিসকাস দ্য কনসিকুয়েন্সেস অফ অ্যাবিউজিং অ্যানাবলিক স্টেরয়েড। অ্যানাবলিক ও স্টেরয়েডস হতে হ্যায় জো হামারে মাসল কে বিল্ড আপ করতে হ্যায়, এন্ড আগর হাম ইনকো ইউজ কর রহে তো ইনকে হামারে বডি পে আসারাত কোন কোন সে হো সকতে হ্যায়, কিস তরহ সে হামারে বডি কো নুকসান পৌঁছা সকতে হ্যায়। আইডেন্টিফাই ফিউ নেমস অফ অ্যানাবলিক স্টেরয়েডস। মার্কেট মে জো অ্যানাবলিক স্টেরয়েডস মৌজুদ হ্যায় জো কে বডি বিল্ডার্স ইয়া অ্যাথলিটস ইসকো ইউজ কর রহে উনকে নাম কোন কোন সে হ্যায়। ক্যালকুলেট ড্রাগ ডোজেজ একুরেটলি। আগর হাম ইনি স্টেরয়েড কো ইউজ কর রহে তো ইসকা ডোজ কিস তরহ সে নিকালেঙ্গে, কিতনা অ্যামাউন্ট মে ইনি স্টেরয়েড কা ইউজ করনা হ্যায়, কিতনে অ্যামাউন্ট কো হামনে অ্যাভয়েড করনা হ্যায়। ই আজ কে ভিডিও কা জো হ্যায় হামারা আজ কে লেকচার কা হিসা হোগা, এন্ড ই সারে চিজে আজ হাম ইনশাল্লাহ ডিটেল কে সাথ ডিসকাস করেঙ্গে। কর্টিকো স্টেরয়েডস ও স্টেরয়েডস হতে হ্যায় জো কি হামারে এড্রিনাল গ্ল্যান্ড সে সিক্রিয়েট হতে হ্যায়। এড্রিনাল গ্ল্যান্ড কো সুপ্রা রিনাল গ্ল্যান্ড ভি কেতে হ্যায় ক্যুঙ্কি ইয়ে হামারে কিডনি কে উপর লোকেট করতা হ্যায়। দ্য এড্রিনাল গ্ল্যান্ড কনসিস্ট অফ দ্য কার্টিক্স এন্ড দ্য মেডুলা। এড্রিনাল গ্ল্যান্ড কো দো হিসো মে ডিভাইড কিয়া গিয়া হ্যায়, জো আউটার পার্ট হতা হ্যায় উসকো কার্টিক্স কেতে হ্যায়, জবকি ইনার পোর্শন কো মেডুলা কেতে হ্যায়। দ্য মেডোলা সিক্রিটস কিটোকুলামাইন। মেডোলা জো হ্যায় ইনার পোর্শন জো হ্যায় ই কিটোকুলামাইন কো রিলিজ করতা হ্যায়, এড্রিনালিন কো রিলিজ করতা হ্যায়, নার এড্রিনালিন কো রিলিজ করতা হ্যায়, ডোপামিন কো রিলিজ করতা হ্যায়, জিনকো হাম মজমুই তৌর পর কিটোকুলামাইন কেতে হ্যায়। মেডোলা কা কাম উনকি সিক্রিশন হ্যায়। ওয়ার এজ দ্য কার্টেক্স সিক্রিট টু টাইপস অফ কার্টিকোস্টেরয়েড, জবকি আউটার জো রিজন হ্যায় জিসকো হাম এড্রিনাল কার্টেক্স কেতে হ্যায়, ই দো তরহ কে কার্টিকোস্টেরয়েড কো রিলিজ করতা হ্যায়। এক হ্যায় গ্লুকোকার্টিকয়েড, দূসরা হ্যায় মিনরেলোকার্টিকয়েড, ইসকে সাথ তীসরা ভি কার্টিকোস্টেরয়েড হ্যায় জিসকো হাম গোনেডোকার্টিকয়েডস কেতে হ্যায়। দ্য এড্রিনাল কার্টেক্স হ্যায় থ্রি জোন। এড্রিনাল কার্টেক্স কো তিন পার্টস মে ডিভাইড কিয়া গিয়া হ্যায় জিনকো হাম জোন কেতে হ্যায়, এন্ড ইচ জোন সিনথেসাইজ আ ডিফারেন্ট টাইপ অফ স্টেরয়েড হরমোন ফ্রম কোলেস্ট্রোল। আর ই হর জোন জো হ্যায় ও মুখতলিফ কিসম কে স্টেরয়েড কো রিলিজ কর রহা হ্যায়,
लेकिन इन तीनों स्टीराइड ये जो रिलीज करेंगे, ये तीनों जोन जो स्टीराइड रिलीज करेंगे उनका प्रिकर्सर कौन है? कोलेस्ट्रॉल है। एमसीक्यूज के लिए याद रखें कि एड्रीनल कार्टेक्स में मौजूद तीन जोन से रिलीज होने वाले जो स्टीराइड्स होते हैं वो किससे बनते हैं? वो कोलेस्ट्रॉल से बनते हैं। इस पिक्चर में अगर हम देखें तो ये हमारे पास एड्रीनल कार्टेक्स है एंड ये एड्रीनल मेडुला है, जबकि ये पूरा जो स्ट्रक्चर है ये रिप्रेजेंट कर रहा है एड्रीनल ग्लैंड को। अब ये हार्मोन कब रिलीज होते हैं? कौन सा वजह होता है कि ये रिलीज होना शुरू कर देते हैं? अगर हमारे ब्लड में, हमारे सर्कुलेशन में इन हार्मोन की डिफिशियंसी हो जाती है, या हम कोई एक्सरसाइज कर रहे हैं, या हम स्ट्रेस में होते हैं, या हाइपोग्लाइसीमिया होता है, तो ये हमारे हाइपोथैलेमस में एक सेंटर को स्टिमुलेट करते हैं। उस सेंटर को हम कहते हैं पैराबेंट्रिकुलर न्यूक्लियस। ये पैराबेंट्रिकुलर न्यूक्लियस एक हार्मोन को रिलीज करता है जिसको हम कहते हैं कार्टिकोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन, सीआरएच। ये सीआरएच हार्मोन इंटीरियर पिट्यूटरी के पास चला जाता है और इंटीरियर पिट्यूटरी में मौजूद एक स्पेसिफिक टाइप के सेल को स्टिमुलेट करता है और उन्हीं सेल को कहते हैं कार्टिकोट्राप्स। जब सीआरएच कार्टिकोट्राप्स को स्टिमुलेट करता है तो ये दो तरह के केमिकल रिलीज करता है, एक है अल्फा एमएसएच, दूसरा है एसीटीएच, एड्रीनो कार्टिकोट्रॉपिक हार्मोन। अल्फा एमएसएच को हम यहाँ पे इग्नोर करेंगे क्योंकि हमारे इसी लेक्चर का ताल्लुक एसीटीएच के साथ है, एड्रीनो कार्टिकोट्रॉपिक हार्मोन के साथ है। ये एड्रीनो कार्टिकोट्रॉपिक हार्मोन जो है ये हमारे सर्कुलेशन के जरिए एड्रीनल कार्टिक्स के पास चला जाता है एंड एड्रीनल कार्टिक्स में मौजूद हर एक जोन को स्टिमुलेट करता है। तो हमने बात की पहले कि एड्रीनल कार्टिक्स में हमारे पास तीन जोन होते हैं। जो सबसे आउटर जोन है उसे कहते हैं जोना ग्लोमेरुलोसा एंड ये रिलीज करता है मिनरेलो कार्टिकाइड्स को। मिनरेलो कार्टिकाइड्स में हमारे पास एल्डोस्टेरान आता है। जो मेड वाला जोन है इसको कहते हैं जोना फिजिकुलेटा। जोना फिजिकुलेटा रिलीज करता है ग्लूकोकार्टिकाइड्स को एंड ग्लूकोकार्टिकाइड्स में कार्टिसोल आता है। जो सबसे इनर वाला जोन है एड्रिनल कार्टिक्स का उसको कहते हैं जोना रेटिकुलेरिस। जोना रेटिकुलेरिस की जब स्टिमुलेशन होती है तो ये रिलीज करता है गोनेडोकार्टिकाइड्स को एंड गोनेडोकार्टिकाइड्स में हमारे पास एंड्रोजिन आता है। फिर मेल के लिए अलग एंड्रोजिन है एंड फीमेल के लिए अलग। ये तीनों जोन थे और हर एक जोन से जो हार्मोन आ रहा है नेचर में क्या है? स्टीराइड है एंड इनका प्रिकर्सर कौन है? किससे बनते हैं? कोलेस्ट्रॉल से बनते हैं। जब ये हार्मोन इन एरिया से रिलीज हो जाते हैं तो ये हमारे सर्कुलेशन में शामिल हो जाते हैं, हमारे ब्लड में शामिल हो जाते हैं और फिर हमारे बॉडी में मुख्तलिफ एरियाज पे जाने के बाद अपने रिसेप्टर के साथ अटैचमेंट के बाद एक्शन शो करते हैं। सपोज अगर हम बात करें मिनरेलो कार्टिकाइड की तो ये हमारे सर्कुलेशन के जरिए कहाँ पे चला जाता है? किडनी के पास। किडनी के पास जाने के बाद ये क्या करता है? हमारे किडनी से सोडियम की रिटेंशन करता है, उसे किडनी से लेकर ब्लड में शामिल कर देता है, जबकि पोटाशियम को हमारे बॉडी से निकालने के लिए क्या करता है? ब्लड से लेकर उसे किडनी को दे देता है कि आपने इसको यूरिन के जरिए बाहर निकालना है। तो जब सोडियम का रिटेंशन होता है, सोडियम के रिटेंशन की वजह से वाटर की रिटेंशन होती है। तो जब वाटर की रिटेंशन होती है इज अ रिजल्ट हमारा ब्लड वॉल्यूम इंक्रीज हो जाता है। ब्लड वॉल्यूम के इंक्रीज होने की वजह से हमारा ब्लड प्रेशर इंक्रीज हो जाता है। तो ये जो कार्टिकाइड रिलीज हो रहा है जिसको हम मिनरेलो कार्टिकाइड कहते हैं एल्डोस्टेरॉन, ये क्या कर रहा है? हमारे ब्लड प्रेशर को मेंटेन करने की कोशिश करता है, हमारे ब्लड प्रेशर को मेंटेन रखता है। अगर हम दूसरे जोन की बात करें जो मिड में है, जोना फिजिकुलेटा किसको रिलीज कर रहा है? ग्लूकोकार्टिकाइड को। ग्लूकोकार्टिकाइड में हमारे पास कौन आता है? कार्टिसोल, क्योंकि कार्टिसोल ह्यूमन का बेसिक ग्लूकोकार्टिकाइड है, उसका बेसिक ग्लूकोकार्टिकाइड है। तो ये रिलीज होने के बाद जब ब्लड में शामिल हो जाता है फिर ये मुख्तलिफ एरियाज पे जाता है। लाइक अगर हम बात करें मसल्स की या बोन की
तो मसल या बोन तक जब ये पहुंच जाता है तो वहीं पे प्रोटीन की कैटाबॉलिज्म करता है, प्रोटीन की कैटाबॉलिज्म करता है, उसे बेसिक यूनिट में कन्वर्ट कर देता है, उसकी तोड़फोड़ करता है। तो हमें पता है कि प्रोटीन के जो बेसिक यूनिट्स होते हैं वो अमाइनो एसिड होते हैं। तो ये आपके बोन में एंड मसल में प्रोटीन को किस में कन्वर्ट कर देता है? अमाइनो एसिड में। अगर हम बात करें एडिपोज टिश्यूज की, तो एडिपोज टिश्यूज में कार्टिसोल लेपिड की कैटाबॉलिज्म करता है, यानी लेपिड को उसके जो बेसिक यूनिट्स होते हैं उनमें कन्वर्ट कर देता है। बेसिक यूनिट इसका ट्राइग्लाइसराइड होता है, एंड ट्राइग्लाइसराइड हमें पता है कि वो ग्लाइसरॉल एंड फैटी एसिड से बना होता है। अब ये जो फैटी एसिड होता है दोबारा आपके मसल इसको यूज कर देता है, ठीक है, जबकि ग्लाइसरॉल एंड अमाइनो एसिड ये सर्कुलेशन के जरिए हमारे लीवर में चले जाते हैं, एंड लीवर में जाने के बाद ये किस में कन्वर्ट हो जाते हैं? ग्लूकोज में। तो जब आप नॉन कार्बोहाइड्रेट प्रोडक्ट से ग्लूकोज बनाते हैं, कार्बोहाइड्रेट बनाते हैं, तो इसको कहते हैं ग्लूकोनियोजेनेसिस, यानी कार्टिसोल हमारे लीवर में क्या करता है? ग्लूकोनियोजेनेसिस करता है, मसल एंड फैट से उसके बेसिक यूनिट लेकर कन्वर्ट कर रहा है उनको ग्लूकोज में, और इसको कहते हैं ग्लूकोनियोजेनेसिस। अगर हम बात करें लीवर की, तो लीवर के पास जाने के बाद कार्टिसोल क्या करता है? वहीं पे ग्लाइकोजन को स्टोर करता है, यानी जो ग्लूकोज होता है उन्हें कन्वर्ट कर देता है स्टोरेज फार्म में, और स्टोरेज फार्म ग्लूकोज का क्या है? ग्लाइकोजन है, ठीक है। तो यहाँ पे ग्लाइकोजिनोलाइसिस को इनहिबिट कर रहा है, यानी ग्लाइकोजन जो स्टोर है उन्हें दोबारा ग्लूकोज में कन्वर्ट करने से मना करता है कि आपने यही पे कन्वर्जन नहीं करना है। लेकिन मसल की अगर हम बात करें तो यही पे क्या कर रहा है? यही पे आपका जो पहले से ग्लूकोज स्टोर था उन्हें, पहले से जो ग्लाइकोजन आपका ग्लूकोज आपका स्टोर था ग्लाइकोजन के फॉर्म में, उन्हें दोबारा आपके ग्लूकोज में कन्वर्ट कर रहा है। तो एक बात यही पे याद रखे के कार्टिसोल आपके लीवर में ग्लाइकोजिनोलाइसिस को इनहिबिट करता है, जबकि आपके मसल में ग्लाइकोजिनोलाइसिस को स्टिमुलेट करता है। आसान अल्फाज में अगर कोई कंफ्यूज हो रहा है, तो ग्लाइकोजिनोलाइसिस किसको कहते हैं? जब आप ग्लूकोज आपके लीवर में चला जाता है या आपके मसल में चला जाता है, तो एक्सेस अमाउंट में होने की वजह से ये आपके लीवर या आपके लीवर या मसल में स्टोर हो जाता है, जिसको हम कहते हैं ग्लाइकोजेनेसिस, यानी ग्लाइकोजन का फॉर्मेशन। जब आपको जरूरत होती है तो यही ग्लाइकोजन इसके ब्रेक डाउन हो जाती है, जिसको हम कहते हैं ग्लाइकोजिनोलाइसिस। अब कार्टिसोल करता ये है कि यही पे आपके इसी ग्लाइकोजिनोलाइसिस को इनहिबिट करता है कि लीवर में इस तरह से नहीं होना चाहिए, जबकि आपके मसल में ग्लाइकोजिनोलाइसिस को स्टिमुलेट करता है कि नहीं, आपके मसल में जो स्टोर ग्लूकोज है उसे दोबारा कन्वर्ट होना चाहिए किसमें? ग्लूकोज में, ताकि आपके बॉडी को ग्लूकोज का जो डिमांड है वो पूरा हो जाए। अच्छा, अगर हम अब बात करें इम्यून सिस्टम की, तो यही कार्टिसोल हमारे इम्यून सिस्टम को सप्रेस करके रखता है, क्योंकि जब कोई चीज हमारे बॉडी में एंट्री करता है तो हमारा इम्यून सिस्टम उसके अगेंस्ट रिस्पांस शो करता है, और उसी रिस्पांस को हम कहते हैं इन्फ्लेमेशन। उसी इन्फ्लेमेशन में हमारे पास स्वेलिंग होता है, रेडनेस होता है, हीट होता है एंड पेन होता है। ये सारे चीजें हमारे इम्यून सिस्टम के सेल्स सर्टन केमिकल्स रिलीज करते हैं उनकी वजह से होता है। तो कार्टिसोल क्या करता है? उन्हीं केमिकल्स के रिलीज से बचाने के लिए उन्हीं सेल्स को इनहिबिट करता है, इसीलिए इज अ इम्यून सप्रेसर काम कर रहे हैं। तीसरा हमारे पास जो जोन था वो था जोना रेटिकुलेरिस, जो कि गोनेडोकार्टिकाइड्स को रिलीज कर रहा था। ये गोनेडोकार्टिकाइड्स क्या करते हैं? ये मेल में एंड फीमेल में उनके जो सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक है उनको मेंटेन रखने की कोशिश करते हैं। मेल के लिए जो एंड्रोजिन है उसे हम टेस्टोस्टेरॉन कहते हैं, जो कि मेल के सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक के लिए रिस्पॉन्सिबल है, जबकि फीमेल में जो एंड्रोजिन है उसे एस्ट्रोजिन कहते हैं, जो कि फीमेल के सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। ये हमारे पास था एड्रीनल ग्लैंड का वो वाला रीजन जो कि कार्टिकोस्टेरॉइड को रिलीज कर रहा था, यानी एड्रीनल कार्टिक्स।
अगर हम बात करें एड्रीनल मेडोला की, तो एड्रीनल मेडोला से हमने पहले बात की कि कैटेकुलामाइन रिलीज हो रहा है, इपिनिफ्रिन रिलीज हो रहा है, नारएपिनिफ्रिन रिलीज हो रहा है, डोपामिन रिलीज हो रहा है। तो ये हमारे पास क्या है, ये लीवर में क्या करते हैं, लीवर में ग्लाइकोजिनोलाइसिस करते हैं, ग्लूकोन्यूजेनेसिस करते हैं, लिपोलाइसिस करते हैं, यानी एज अ रिजल्ट ये क्या कर रहे हैं, हमारे बॉडी में ग्लूकोज के लेवल को इंक्रीज कर रहे हैं। एंड अगर हम ब्लड वेसल्स की बात करें या हमारे कार्डियक हार्ट की बात करें, तो वहीं पे अगर ये नारएपिनिफ्रिन या एपिनिफ्रिन चला जाता है तो ब्यूटावन रिसेप्टर को स्टिमुलेट कर रहा है, ठीक है, आपके ब्लड वेसल्स में अल्फावन रिसेप्टर को स्टिमुलेट कर रहे हैं, एंड एज अ रिजल्ट आपका स्ट्रोक वॉल्यूम इंक्रीज हो जाता है, आपका रेट इंक्रीज हो जाता है, एंड साथ में आपका जो टोटल पेरिफेरल रेजिस्टेंस था वो भी इंक्रीज हो जाता है, एज अ रिजल्ट आपका ब्लड प्रेशर इंक्रीज करके रखता है। द आउटर जोन, अच्छा द आउटर जोना ग्लोमेरुलोसा प्रोड्यूस मिनरलोकार्टिकाइड। हमने पहले बात की कि जो तीन जोन है उसमें सबसे आउटर जोन कौन सा है, जोना ग्लोमेरुलोसा, किसको प्रोड्यूस कर रहा है, मिनरेलो कार्टिकाइड को, और मिनरेलो कार्टिकाइड में हमारे पास कौन आता है, एल्डोस्टेरॉन, जो कि क्या करता है, हमारे बॉडी में सोडियम का रिटेंशन करता है, सोडियम के रिटेंशन की वजह से वाटर की रिटेंशन होती है, एंड एज अ रिजल्ट ब्लड प्रेशर इंक्रीज हो जाता है। द मिडल जोना फिजिकुलेटा सिंथिसाइज ग्लूकोकार्टिकाइड, जो मिडल वाला रीजन है उसे कहते हैं जोना फिजिकुलेटा, ये रिलीज करता है किसको, ग्लूकोकार्टिकाइड को, एंड ग्लूकोकार्टिकाइड में हमारे पास जो बेसिक है वो है कार्टिसोल। द इनर जोना रेटिकुलर सिक्रेट एड्रीनल एंड्रोजन, एंड जो इनर वाला जोन है इसको हम कहते हैं जोना रेटिकुलरिस, एंड ये रिलीज करता है एड्रीनल एंड्रोजन या गोनेडोकार्टिकाइड्स को, जिसमें हमारे पास कौन आता है, एंड्रोजन आता है। ये तीनों जो जोन है ये जो हार्मोन रिलीज कर रहे हैं, चाहे वो अल्डोस्टेरॉन है, कार्टिसोल है या एंड्रोजिन है, याद रख के दोबारा रिपीट कर रहा हूँ एमसीक्यूज के लिए कि ये किससे बनते हैं, ये कोलेस्ट्रॉल से बनते हैं। अब इनका जो रिलीज होता है ये किसके कंट्रोल में है, अब वो हम पढ़ेंगे। सिक्रीशन इज कंट्रोल्ड बाय पिट्यूटरी एड्रिनोकार्टिकोट्रॉपिक हार्मोन, इन्हीं ग्लैंड यानी एड्रिनल कार्टिक्स से इन्हीं हार्मोन्स का सिक्रीशन कौन कंट्रोल कर रहा है, एसीटीएच यानी पिट्यूटरी ग्लैंड से आने वाला हार्मोन, वो जब आता है तो आपके कार्टिक्स को स्टिमुलेट करता है कि आपने अपने मुख्तलिफ एरिया से ये वाले हार्मोन सिक्रीट करने, विच इज रिलीज इन रिस्पॉन्स टू हाइपोथैलेमिक कार्टिकोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन। अब ये जो एसीटीएच है ये खुद किसके रिस्पॉन्स में रिलीज हो रहा है, किसके अंडर में है, ये आपके हाइपोथैलेमस से आए हुए सीआरएच के कंट्रोल में है। सीआरएच आपके इंटीरियर पिट्यूटरी को मैसेज देता है कि आपने एसीटीएच को रिलीज करना है, और आपका एसीटीएच आपके एड्रिनल कार्टेक्स को मैसेज देता है कि आपने ये हार्मोन रिलीज करने है। तो आपके हार्मोन किसके कंट्रोल में है, एसीटीएच के कंट्रोल में है, जबकि एसीटीएच किसके कंट्रोल में है, आपका एसीटीएच सीआरएच के कंट्रोल में, जबकि आपका सीआरएच किसके कंट्रोल में है, आपका सीआरएच आपके ब्लड में मौजूद इन्हीं स्टेराइड के लेवल के कंट्रोल में। अगर आपके ब्लड में इन स्टेराइड का लेवल कम है तो वो आपके सीआरएच यानी आपके हाइपोथैलेमस को स्टिमुलेट करेगा, हाइपोथैलेमस सीआरएच को रिलीज करेगा, सीआरएच इंटीरियर पिट्यूटरी पे आके एसीटीएच को रिलीज करेगा, एसीटीएच आपके ग्लैंड पे जाके इन हार्मोन की रिलीज करेगा, प्री हार्मोन आपके सर्कुलेशन यानी आपके ब्लड में जाएंगे तो इनका लेवल बढ़ेगा। ग्लूकोकार्टिकॉइड सर्व इज अ फीडबैक इनहिबिटर ऑफ एसीटीएच एंड सीआरएच सिक्रीशन, जो बात मैंने की वही बात यही पे मौजूद है कि आपके ब्लड में मौजूद स्टीराइड्स, चाहे कार्टिसोल है या मिनरेलो कार्टिकाइड है या गोनेडो कार्टिकाइड है, जब इनका लेवल आपके ब्लड में इंक्रीज हो जाता है तो ये क्या करते हैं, एज इनहिबिटर के तौर पे काम करते हैं, आपके सीआरएच को इनहिबिट करते हैं, फिर आपका सीआरएच जो है एसीटीएच को इनहिबिट करता है, और आपका एसीटीएच जो है फिर मैसेज नहीं देता एड्रिनल कार्टेक्स को कि आपने इन्हीं हार्मोन को रिलीज करना है, और इसी सिस्टम को हम कहते हैं निगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म। निगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म के मुताबिक जब आपके ब्लड में हार्मोन का लेवल डिक्रीज हो जाता है, यानी आपके ब्लड में कार्टिकोस्टेरॉइड का लेवल डिक्रीज हो जाता है, कार्टिकोस्टेरॉइड आपके एड्रिनल कार्टिक्स से रिलीज होने वाले हार्मोन को मजमूई तौर पे कार्टिकोस्टेरॉइड कहते हैं, ठीक है, फिर अगर वो कार्टिसोल है तो उसे हम कहते हैं ग्लूकोकार्टिकॉइड, अगर वो एंड्रोजन है तो हम उसे कहते हैं गोनेडोकार्टिकॉइड, अगर वो एल्डोस्टेरॉन है तो हम उसे कहते हैं मिनरलोकार्टिकॉइड।
तो इनका लेवल अगर आपके ब्लड में डिक्रीज हो जाता है तो ये क्या करता है, ये आपके हाइपोथैलेमस को मैसेज दे देता है, आपका हाइपोथैलेमस सीआरएच को रिलीज करता है, वो सीआरएच इंटीरियर पिट्यूटरी के पास आ जाता है और उन्हें कह देता है कि आपने एसीटीएच को रिलीज करना है। एसीटीएच आपके ग्लैंड के पास चला जाता है, एड्रिनल ग्लैंड के पास चला जाता है कि आपने इन्हीं हार्मोन को रिलीज करना है, क्योंकि इसकी डिफिशियंसी है, आपके बॉडी में इसकी डिफिशियंसी है या ब्लड में इसकी डिफिशियंसी है। तो जब ये हार्मोन ब्लड में आ जाते हैं, मतलब इसका लेवल ब्लड में अब बढ़ गया, तो ये मैसेज नहीं भेजेगा, निगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म स्टार्ट हो जाएगा। ये हाइपोथैलेमस फिर पिट्यूटरी को मैसेज नहीं देगा, पिट्यूटरी आपके ग्लैंड को मैसेज नहीं देगा कि आपने अब मजीद हार्मोन रिलीज करने हैं, क्योंकि हार्मोन का जो लेवल था वो आपके ब्लड में बराबर हो गया है। टाइप्स ऑफ स्टेराइड हार्मोन्स, स्टेराइड हार्मोन्स हमारे बॉडी में जो सिक्रीट होते हैं वो कौन से वाले हैं? ग्लूकोकार्टिकॉइड ओरिजिनेट इन द एड्रिनल कॉर्टेक्स एंड अफेक्ट मेनली मेटाबॉलिज्म बाय डिक्रीजिंग इन्फ्लेमेशन एंड इंक्रीजिंग रेजिस्टेंस टू स्ट्रेस। पहले हमारे पास है ग्लूकोकार्टिकॉइड, जिसके बारे में हमने पहले बात की कि हमारे पास कौन से रीजन से आता है, कौन से जोन से आता है। ये हमारे पास आता है जोना फिजिको डेटा से। क्या करता है हमारे बॉडी में? मेटाबॉलिज्म को मेंटेन रखता है, प्रोटीन का कैटाबॉलिज्म करता है, लिपिड का कैटाबॉलिज्म करता है, एंड क्या कर रहा है उन सब में से बना रहा है किसको? ग्लूकोज को। तो हमारे बॉडी में ये हमारे ब्लड में ये ग्लूकोज के लेवल की बढ़ाने की कोशिश कर रहा है, साथ में ये डिक्रीज कर रहा है इन्फ्लेमेशन को, हमारे बॉडी के रिस्पांस को। ये क्या कर रहा है? हमारा बॉडी जो रिस्पांस दे रहा था किसको? हमारे बॉडी में एंटर होने वाले एंटीजन को, उसी रिस्पांस को ये डिक्रीज कर रहा है, क्योंकि वो रिस्पांस कौन सा होता है? इन्फ्लेमेशन होता है, और इन्फ्लेमेशन में तो पेन होता है, स्वेलिंग होती है, रेडनेस होते हैं, हीट होता है। तो उन्हें कम करने के लिए ये कार्टिसोल हमारे बॉडी में होने वाले इन्फ्लेमेशन को डिक्रीज करता है। इंक्रीजिंग रेजिस्टेंस टू स्ट्रेस, अब ये किस तरह से स्ट्रेस को रेजिस्टेंस जो है वो इंक्रीज कर रहा है? स्ट्रेस के दौरान आपके बॉडी का मेटाबॉलिज्म का डिमांड इंक्रीज हो जाता है, यानी आपके बॉडी को इसी स्ट्रेस के साथ फाइट करने के लिए ज्यादा एनर्जी की जरूरत होती है। और हमें पता होता है कि हमारे एनर्जी का जो बेसिक यूनिट है वो तो ग्लूकोज है, तो अब ज्यादा ग्लूकोज इस सिचुएशन में चाहिए। और हमने पहले बात की कि ग्लूकोकार्टिकॉइड क्या कर रहा था, वो आपके बॉडी में ग्लूकोज के लेवल को बढ़ा रहा था। तो जब आपके बॉडी में ग्लूकोज का लेवल बढ़ रहा है, मतलब आपके एनर्जी का जो डिमांड है उसे कंप्लीट करने के लिए आपके पास ग्लूकोज मौजूद है, तो आपका रेजिस्टेंस क्या है? इंक्रीज है। इसलिए कह रहे कि इंक्रीजिंग रेजिस्टेंस टू स्ट्रेस। ग्लूकोकार्टिकॉइड में हमारे पास कौन आते हैं? कार्टिसोल आता है, कार्टिकोस्टेरोन आता है, डिहाइड्रोकार्टिसोन आता है, एंड कार्टिसोन। दूसरा है हमारे पास मिनरलोकार्टिकॉइड, ओरिजिनेट एंड एड्रीनल कार्टिक्स एंड मेंटेन साल्ट एंड वाटर बैलेंस, एल्डोस्टेरॉन। मिनरलोकार्टिकॉइड की हमने बात की कि ये हमारे पास सबसे आउटर जोन से आता है, यानी जोना ग्लोमेरुलोसा से आता है। जोना ग्लोमेरुलोसा से रिलीज होने के बाद ये क्या कर रहा था? हमारे किडनी पे जाके वहीं पे साल्ट यानी सोडियम की रिटेंशन कर रहा था। तो सोडियम की रिटेंशन की वजह से वाटर की रिटेंशन हो रही थी, ठीक है, एंड क्या कर रहा था? पोटाशियम को हमारे बॉडी से बाहर निकाल रहा था। तो मिनरलोकार्टिकॉइड या एल्डोस्टेरॉन का काम क्या है? हमारे ब्लड प्रेशर को मेंटेन रखना। तीसरा हमारे पास है एंड्रोजिन। एंड्रोजिन ओरिजिनेट इन द एड्रिनल कॉर्टेक्स एंड गोनेड्स एंड प्राइमरीली अफेक्ट मैच्योरेशन एंड फंक्शन ऑफ सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन्स, मेल सेक्सुअल डिटर्मिनेशन, टेस्टोस्टेरॉन। एंड्रोजिन की हमने पहले बात की कि ही हमारे पास जोना रेटिकुलेरस से रिलीज होते हैं, ठीक है, और रिलीज होने के बाद मेल में मेल से रिलेटेड जो सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक है उन्हें मेंटेन रखने की कोशिश करता है, और फीमेल के साथ जो सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक रिलेट होते हैं उन्हें मेंटेन रखने की कोशिश करता है। अब ये जो एंड्रोजिन है दो तरह के होते हैं। अगर हम मेल की बात करें तो मेल के लिए जो एंड्रोजिन है वो है टेस्टोस्टेरॉन, जबकि फीमेल के लिए जो एंड्रोजिन होता है उसे कहते हैं एस्ट्रोजिन। ओरिजिनेट इन द एड्रिनल कॉर्टेक्स एंड गोनेड्स एंड प्राइमरीली अफेक्ट मैच्योरेशन एंड फंक्शन ऑफ सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन्स, फीमेल सेक्सुअल डिटर्मिनेशन। जो एस्ट्रोजिन है ये क्या कर रहा है? फीमेल के जो सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक होते हैं लाइक ब्रेस्ट का डेवलपमेंट एंड पेबिक हेयर का क्लियर होना, ये चीजें, ठीक है, कौन कंट्रोल कर रहा है? ये एस्ट्रोजिन कंट्रोल कर रहा है फीमेल में। एंड एस्ट्रोजिन में हमारे पास जो हार्मोन्स आते हैं ये खुद हार्मोन है, लेकिन इसमें सब जो होते हैं वो कौन से? एस्ट्राडियोल है एंड एस्ट्रोन है। लास्ट वन हमारे पास है प्रोजेस्टेरॉन, या इसको प्रोजिस्टो
जिन भी कहते हैं, आल्सो नोन एज प्रोजिस्टिन भी। प्रोजिस्टिन ओरिजिनेट फ्रॉम बोथ ओवरीज एंड प्लेसेंटा एंड मीडिएट मेंस्ट्रुअल साइकिल एंड मेंटेन प्रेगनेंसी। प्रोजिस्ट्रॉन जो है क्या कर रहा है, एक फीमेल में उसका जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है उसे मेंटेन रखने की कोशिश कर रहा है एंड साथ में प्रेगनेंसी को भी मेंटेन रखने की कोशिश कर रहा है। तो इस हार्मोन का जो ताल्लुक है एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरॉन का किसके साथ है, फीमेल के साथ है, जबकि जो टेस्टोस्टेरॉन है उसका ताल्लुक मेल के साथ है और वो मेल के जो सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक होते हैं उन्हें मेंटेन रखने की कोशिश करता है। कार्टिकोस्टेरॉइड, एक बार फिर मैं रिपीट कर रहा हूँ, जहां पे भी आपको कार्टिकोस्टेरॉइड का वर्ड नजर आए तो इसका मतलब ये होता है कि एड्रीनल कार्टिक्स से रिलीज होने वाले तमाम जितने भी हार्मोन है एड्रीनल कार्टिक्स से रिलीज होने वाले उन्हें मजमूई तौर पे कार्टिकोस्टेरॉइड्स कहते हैं। और ये जो कार्टिकोस्टेरॉइड्स होते हैं ये तीन तरह के होते हैं, ग्लूकोकार्टिकॉइड्स, मिनरलोकार्टिकॉइड्स एंड गोनेडोकार्टिकॉइड्स। कार्टिकोस्टेरॉइड्स आर अ क्लास ऑफ स्टीरॉइड हार्मोन्स दैट आर प्रोड्यूस इन द एड्रीनल कार्टिक्स। कार्टिकोस्टेरॉइड जो है ये हमारे पास नेचर में क्या है, स्टीरॉइड है, हार्मोन है एंड स्टीरॉइड है जो कि कहाँ पे प्रोड्यूस होते हैं, एड्रीनल कार्टिक्स में। कार्टिकोस्टेरॉइड आर इन्वॉल्व इन अ वाइड रेंज ऑफ फिजियोलॉजिकल सिस्टम सच एज स्ट्रेस रिस्पॉन्स, इम्यून रिस्पॉन्स एंड रेगुलेशन ऑफ इन्फ्लेमेशन, कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म, प्रोटीन कैटाबॉलिज्म, ब्लड इलेक्ट्रोलाइट लेवल। जिस तरह हमने पहले वाले स्लाइड में डिटेल के साथ डिस्कस किया कि क्या करते हैं, स्ट्रेस के दौरान जब हमारा एनर्जी का डिमांड इंक्रीज हो जाता है तो एनर्जी के लिए हमें हाइपरग्लाइसीमिया चाहिए। तो ग्लूकोकार्टिकॉइड क्या कर रहा था, हमारे ब्लड में ग्लूकोज के लेवल को बढ़ा रहा था, साथ में ये इम्यून रिस्पॉन्स को भी रेगुलेट करता है और आपका जो इन्फ्लेमेशन होता है उसे रेगुलेट करने की कोशिश करता है। एंड जो रिस्पॉन्स होता है आपके स्ट्रेस के दौरान हाइपरग्लाइसीमिया का, वो किसके जरिए कंट्रोल हो रहा था, कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म के जरिए, यानी कार्बोहाइड्रेट का भी कैटाबॉलिज्म हो रहा था, उन्हें उसके बेसिक यूनिट ग्लूकोज में कन्वर्ट किया जा रहा था, लिपिड का भी हो रहा था कैटाबॉलिज्म और प्रोटीन का भी कैटाबॉलिज्म होता है। मेटाबॉलिज्म आपके बॉडी में होने वाले केमिकल रिएक्शंस को कहते हैं। फिर वो दो तरह के होते हैं, एक को हम एनाबॉलिज्म कहते हैं, दूसरे को हम कैटाबॉलिज्म कहते हैं। तो कैटाबॉलिज्म में जो लार्ज मॉलिक्यूल होता है उसका ब्रेकडाउन होता है और वो अपने बेसिक यूनिट में कन्वर्ट हो जाता है, जबकि एनाबॉलिज्म में छोटे छोटे यूनिट मिलके एक बड़ा मॉलिक्यूल बना देता है। ठीक है, तो कैटाबॉलिज्म की अगर बात हो रही है प्रोटीन की तो इसका मतलब ये प्रोटीन के अपने बेसिक यूनिट में कन्वर्ट हो जाना, अगर लिपिड की हो रही है तो इसका मतलब है कि लिपिड के अपने बेसिक यूनिट में कन्वर्ट हो जाना, अगर कार्बोहाइड्रेट की हो रही है तो इसका मतलब ये है कि कार्बोहाइड्रेट के अपने बेसिक यूनिट में कन्वर्ट हो जाना। तो कौन कर रहा था, ग्लूकोकार्टिकॉइड कर रहा था। लेकिन एक बात यहाँ पे नोट करें, दोबारा मैं रिपीट कर रहा हूँ कि ग्लूकोकार्टिकॉइड आपके लीवर में क्या कर रहा है, एनाबॉलिज्म भी कर रहा है, कार्बोहाइड्रेट का एनाबॉलिज्म कर रहा है यानी उसे स्टोर कर रहा है। ठीक है, जबकि आपके मसल में उनका कैटाबॉलिज्म करता है, वो क्या कर रहा था, जो स्टोर ग्लाइकोजन था यानी बड़ा मॉलिक्यूल था उसे कन्वर्ट कर रहा था बेसिक में, किसमें, ग्लूकोज में। तो वही पे वो क्या कर रहा है, इसी कार्बोहाइड्रेट का कैटाबॉलिज्म कर रहा है, जबकि आपकी लीवर में इसी कार्बोहाइड्रेट का एनाबॉलिज्म करता है। ब्लड इलेक्ट्रोलाइट लेवल भी बैलेंस करके रखता है, तो वो कौन कर रहा था, मिनरलोकार्टिकॉइड कर रहा था, क्योंकि वो सोडियम की रिटेंशन कर रहा था एंड साथ में पोटाशियम को हमारे बॉडी से बाहर निकाल रहा था। अच्छा, अब कार्टिकोस्टेरॉइड की जब हम ड्रग्स की बात करते हैं तो दो है, एक है ग्लूकोकार्टिकॉइड्स, मिनरलोकार्टिकॉइड्स, दो ये दो हमारे पास तो कैटेगरीज हैं। ठीक है, अब ग्लूकोकार्टिकॉइड्स के जो ड्रग्स हैं उनको तीन कैटेगरीज में क्लासिफाइड किया गया है, शॉर्ट एक्टिंग, इंटरमीडिएट एक्टिंग, लॉन्ग एक्टिंग। ये जो ग्लूकोकार्टिकॉइड्स है ये वो है जो हम बाहर किसी कंपनी में बनने के बाद यूज कर रहे हैं, ये एक्सोजेनस है यानी हमारे बॉडी में खुद प्रोड्यूस होने वाले नहीं है, हमारे बॉडी में जो खुद प्रोड्यूस हो रहे थे वो तो कार्टिस होता है। ठीक है, ये क्या है, ये कौन से है, ये हम बाहर कंपनी में बना रहे हैं, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज में बना रहे हैं और फिर इसको यूज करते हैं एज अ ट्रीटमेंट के तौर पे। तो तीन कैटेगरीज है, शॉर्ट एक्टिंग, इंटरमीडिएट एक्टिंग एंड लॉन्ग एक्टिंग। शॉर्ट एक्टिंग वो होते हैं जिसका ड्यूरेशन हमारे पास तकरीबन 12 घंटे तक होता है या 12 घंटे से कम होता है।
इसमें आता है कार्टिसोल, हाइड्रोकार्टिसोन, कार्टिसोन। हाइड्रोकार्टिसोन जो है ये सुलोकार्टिव के नाम से अवेलेबल होता है हॉस्पिटल में एंड मोस्ट कॉमनली यूज होता है इसका। जो इंटरमीडिएट एक्टिंग है इसका ड्यूरेशन जो है वो 12 घंटे से लेकर 36 घंटे तक होता है। एंड इसमें हमारे पास मौजूद है प्रिडनिसोन, प्रिडनिसोलोन, मिथाइल प्रिडनिसोलोन एंड ट्रायमसिनोलोन। जो लॉन्ग एक्टिंग है इसका जो ड्यूरेशन होता है वो 48 आवर से ज़्यादा होता है। और इसमें आता है डेक्सामेथासोन, बीटामेथासोन एंड पैरामेथासोन। डेक्सामेथासोन डेक्सा या डिकाड्रान के नाम से बहुत कॉमनली अवेलेबल हो है और यूज भी होता है। एंड इसका जो ड्यूरेशन है वो 48 आवर से ज़्यादा होता है। अब ये शॉर्ट एक्टिंग, इंटरमीडिएट एक्टिंग या लॉन्ग एक्टिंग जो है, इनमें जो शॉर्ट एक्टिंग है इसके मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स लाइक एक्टिविटी भी है, जबकि इंटरमीडिएट एंड लॉन्ग एक्टिंग की जो है वो नहीं है। अगर हम एंटी इंफ्लेमेटरी एक्टिविटी की बात करें तो जब हम शॉर्ट से लॉन्ग की तरफ जाते हैं तो इंक्रीज हो जाती है, यानी शॉर्ट की एंटी इंफ्लेमेटरी एक्टिविटी जो है वो इंटरमीडिएट से कम है जबकि इंटरमीडिएट की लॉन्ग एक्टिंग से कम है। ठीक है, अगर हम डोज की बात करें तो जो शॉर्ट एक्टिंग है उसका डोज ज्यादा होता है इस कंपेयर टू इंटरमीडिएट एक्टिंग, और इंटरमीडिएट एक्टिंग का जो डोज है वो ज्यादा होता है किससे, लॉन्ग एक्टिंग से। क्योंकि अगर आप लॉन्ग एक्टिंग का डोज ज्यादा रखेंगे तो आपके बॉडी में ज्यादा टाइम के लिए रहेंगे और उसके जो साइड इफेक्ट है वो भी ज्यादा टाइम के लिए होंगे। दूसरा, हमारे पास जो कैटेगरी बन रही थी कार्टिकोस्टेराइड की, वो कौन थी, मिनरलोकार्टिकॉइड की थी। तो मिनरलोकार्टिकॉइड में हमारे पास एल्डोस्टेरॉन आता है, ठीक है, एंड डोका डीऑक्सीकार्टिकोस्टेरॉन एसीटेट एंड फ्लोरोकार्टिसोन। ये वो ड्रग्स हैं जो हमारे बॉडी में साल्ट की कंसंट्रेशन मेंटेन रखने की कोशिश कर रहे थे और उसी वजह से हमारे बॉडी में वाटर की रिटेंशन कर रहे थे। तो ये बॉडी में इलेक्ट्रोलाइट के बैलेंस को मेंटेन रखने के लिए हम यूज करते हैं। ग्लूकोकार्टिकॉइड की तरफ आते हैं, अब हर एक क्लास को अकेले डिस्कस करेंगे। तो जो ग्लूकोकार्टिकॉइड है ये रिलीज हो रहे थे जोना फिजिकुलेटा से। कार्टिसोल इज द प्रिंसिपल ह्यूमन ग्लूकोकार्टिकॉइड, और मैंने पहले भी बात की कि जो हमारे बॉडी में नेचुरली प्रोड्यूस हो रहा है वो है कार्टिसोल, एंड ये हमारे पास प्रिंसिपल या बेसिक ग्लूकोकार्टिकॉइड है। नॉर्मली इट्स प्रोडक्शन इज डायरनल विद अ पीक अर्ली इन द मॉर्निंग फॉलोड बाय अ डिक्लाइन एंड देन अ सेकेंडरी स्मॉलर पीक इन द लेट आफ्टरनून। इसका जो प्रोडक्शन होता है ये दिन के वक्त होता है, डायरनल होता है, ठीक है, क्योंकि दिन के वक्त आपका मेटाबॉलिज्म ज्यादा होता है तो आपको ज्यादा एनर्जी की जरूरत होती है, आपकी एनर्जी का डिमांड इंक्रीज हो जाता है, जबकि नाइट में या इवनिंग में इसका जो रिलीज है वो डिक्रीज हो जाता है क्योंकि उस टाइम आपका मेटाबॉलिज्म डिक्रीज हो जाता है। एंड एक और बात ये भी है कि इसका रिलीज मॉर्निंग में इसलिए होता है कि अगर ये रात को होता तो ये क्या करता है, इंसोम्निया कॉज करता है। इसलिए बेस्ट टाइम अगर आप स्टीराइड यूज कर रहे हैं तो अर्ली इन द मॉर्निंग है, या मॉर्निंग के टाइम पे आपने इसको यूज करना है, ठीक है। अगर आप उसको नाइट के टाइम पे यूज करते हैं तो ये क्या करेगा, ये एक तरह से हाइपर एक्साइटेशन कॉज करेगा और आपको इंसोम्निया होगा, आपका जो स्लीप है वो डिस्टर्ब रहेगा। फैक्टर्स सच एज स्ट्रेस एंड लेवल ऑफ द सर्कुलेटिंग स्टीराइड इन्फ्लुएंस सिक्रीशन। ये बात हमने पहले भी की के स्ट्रेस या इन्हीं स्टीरॉयड का आपके बॉडी में जो लेवल होता है इसकी सिक्रीशन पे असर अंदाज होता है। अगर स्ट्रेस है तो इसका सिक्रीशन बढ़ेगा क्योंकि स्ट्रेस में ज्यादा एनर्जी चाहिए, एनर्जी आपके पास ग्लूकोज से आएगी तो कार्टिसोल क्या करता है, हमारे ब्लड में ग्लूकोज के लेवल को बढ़ा देता है, ठीक है। अगर इसका लेवल ऑलरेडी आपके ब्लड में इंक्रीज है, ज्यादा है, तो क्या होगा, आप इसका जो रिलीज होगा कार्टिसोल का वो डिक्रीज हो जाएगा क्योंकि बॉडी में तो इसका लेवल ज्यादा है। लेकिन अगर आप के बॉडी या ब्लड में इसका लेवल कम है तो क्या होगा, कार्टिसोल का लेवल इंक्रीज हो जाएगा क्योंकि ये कम लेवल ब्लड में, जो कम लेवल है ये एज स्टिमुलस काम करेगा, आपके हाइपोथैलेमस को स्टिमुलेट करेगा कि आपने सीआरएच को रिलीज करना है, सीआरएच एंटीरियर पिट्यूटरी को स्टिमुलेट करेगा कि आपने एसीटीएच को रिलीज करना है, एसीटीएच आपके एड्रिनल कॉर्टेक्स को स्टिमुलेट करेगा कि आपने कार्टिसोल को रिलीज करना है क्योंकि ब्लड में इसका लेवल कम है। नो स्टोर रेट ऑफ सिंथेसिस इज इक्वल टू रेट ऑफ रिलीज, स्टोर नहीं होते ये बॉडी में, जिस रेट के साथ इसकी सिंथेसिस होती है उसी रेट के साथ ही हमारे बॉडी से खत्म हो जाते हैं।
मेजर पल्सेस अकर अर्ली इन द मॉर्निंग एंड आफ्टर मील्स। हमने पहले भी बात की कि अर्ली इन द मॉर्निंग जो होता है ये बहुत ज़्यादा, इसका जो पीक होता है वो हाई होता है, यानी उस टाइम पे ज़्यादा रिलीज होते हैं। रीज़न ये था कि आपका मेटाबॉलिज्म बढ़ दिन के टाइम ज़्यादा होता है, आपको ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत होती है। एंड दूसरी बात ये कि इंसोम्निया काज करता है, तो रात के वक्त इसका जो लेवल है वो कम इसलिए रहता है। ग्लूकोकार्टिकॉइड्स सच एज कार्टिसोल कंट्रोल कार्बोहाइड्रेट फैट एंड प्रोटीन मेटाबॉलिज्म एंड आर एंटी इन्फ्लेमेटरी बाय प्रिवेंटिंग फॉस्फोलिपिड रिलीज, डिक्रीजिंग एसोनोफिल एक्शन एंड अ नंबर ऑफ अदर मैकेनिज्म। ग्लूकोकार्टिकॉइड्स जो है लाइक कार्टिसोल, ये क्या कर रहा है, कंट्रोल कर रहा है किसको, कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म को। तो आपके लीवर में कार्बोहाइड्रेट के एनाबॉलिज्म को बढ़ाता है, जबकि आपके मसल में कार्बोहाइड्रेट के कैटाबॉलिज्म को बढ़ाता है। आपके मसल में और आपके बोन में प्रोटीन के कैटाबॉलिज्म को बढ़ाता है, और आपके जो एडिपोज टिश्यूज होते हैं वहीं पे लिपिड के कैटाबॉलिज्म को बढ़ा देता है, और वहीं से ग्लाइसरोल को और आपके मसल में से मौजूद प्रोटीन में से अमाइनो एसिड को लेकर लीवर में ब्लड के जरिए जब चले जाते हैं तो उसे कन्वर्ट कर देता है किसमें, ग्लूकोज में, जिसको हम कहते हैं ग्लूकोनियोजेनेसिस। इज एंटी इंफ्लेमेटरी काम करते हैं, क्योंकि सेल्स के जो फॉस्फोलिपिड लेयर होता है वो कन्वर्ट हो जाता है फॉस्फोलाइपेज A2 के जरिए एराकिडानिक एसिड में, एंड एराकिडानिक एसिड फिर बना देता है प्रोस्टाग्लैंडिन को एंड ल्यूकोटिरिन को। तो प्रोस्टाग्लैंडिन क्या करता है, ये और ल्यूकोटिरिन, ये हमारे पास जो है इंपॉर्टेंट इंफ्लेमेटरी मीडिएटर है, वो क्या करता है, पेन काज करते हैं। तो जब ये उनको स्टॉप कर देता है, उसी वजह से हमारे बॉडी में जो पेन प्रोड्यूस हो रहा था वो खत्म हो जाता है। मिनरलोकार्टिकॉइड सच एज एल्डोस्टेरोन कंट्रोल इलेक्ट्रोलाइट एंड वाटर लेवल मेनली बाय प्रोमोटिंग सोडियम रिटेंशन इन द किडनी। ये बात हमने पहले भी डिस्कस की कि मिनरलोकार्टिकॉइड जो कि कौन है, एल्डोस्टेरोन है, वो हमारे किडनी में सोडियम को रिटेन करता है, हमारे किडनी से पोटेशियम को निकाल देता है यूरिन के जरिए, ठीक है। एंड इसकी वजह से, सोडियम की रिटेंशन की वजह से वाटर की रिटेंशन होती है, और ये हमारे ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करके रखता है। अच्छा, ये हमारे पास मुख्तलिफ ल्यूकोसाइड है, यहाँ पे मैंने इसलिए इंक्लूड किया है कि आपको पता चले, अगर आप CBC करते हैं और देखते हैं WBC के सब कैटेगरीज को, तो इनमें से अगर न्यूट्रोफिल का लेवल इंक्रीज है तो इसका मतलब ये होगा कि ये इन्फेक्शन जो है किसकी वजह से हुआ है, अगर इसिनोफिल का इंक्रीज है तो ये किसकी वजह से हुआ है, या अगर बेसोफिल का इंक्रीज है तो आपको पता होना चाहिए कि कौन सी वजह हो सकती है। अच्छा, जो न्यूट्रोफिल है ये हमारे सबसे ज्यादा रिलीज होने वाले, ठीक है, एंड सबसे ज्यादा अमाउंट में रिलीज होने वाले ल्यूकोसाइड है। अगर इनका लेवल ज्यादा है आपके CBC में, तो इसका मतलब ये है कि आपके बॉडी में किसकी एंट्री हुई है, या तो बैक्टीरियल एंट्री हुई है या फंगल इन्फेक्शन है, फंगस की एंट्री हुई है जिसकी वजह से इसका लेवल बढ़ गया है। मोस्ट कॉमनली ये रिलीज होते हैं, एंड तकरीबन आपके जो टोटल ल्यूकोसाइट होते हैं WBC होते हैं, उनका 60% जो है वो हमारे पास न्यूट्रोफिल होते हैं। इसिनोफिल कब रिलीज होते हैं, ये भी हमारे पास इन्फ्लेमेटरी सेल्स हैं, जब एलर्जिक रिएक्शन हो या पैरासिटिक इन्वेजन हो, हमारे बॉडी में जो है कोई पैरासाइट की एंट्री हुई हो, लाइक प्लाज्मोडियम की अगर हम बात करें मलेरिया में, तो मलेरिया में इसका लेवल इंक्रीज हो जाता है। बेसोफिल की अगर हम बात करें, तो बेसोफिल जो है एलर्जिक रिएक्शन के दौरान रिलीज होता है, एंड ये क्या करता है, हिस्टामिन को रिलीज करता है, एंड हिस्टामिन इज अ वेजोडायलेटर काम करता है, और जब ये वेजोडायलेशन लेके आता है तो इसकी वजह से आपका ब्लड प्रेशर डिक्रीज हो जाता है। मानोसाइट हमारे पास एक और ल्यूकोसाइट है, ठीक है, तो इसको मैक्रोफेजेस भी कहते हैं, ये खुद भी जो पेगोसिटिक सेल्स पेथोजेनिक सेल्स होते हैं उन्हें डिस्ट्रॉय कर देता है, और साथ में जो टी सेल्स होते हैं उन्हें भी रिकॉग्नाइज करवा देता है, उन्हें भी बता देता है कि ये जो सेल है ये हमारे बॉडी का हिस्सा नहीं है, ये चीज एंट्री हुआ है, इसको खत्म करो, इसको किल करो। बायोसिंथेसिस, हमने पहले जो कार्टिकोस्टेरॉइड डिस्कस किए उनका सिंथेसिस किस तरीके से होता है, किस तरीके से ये हमारे बॉडी में जो है सिंथिसाइज हो जाता है, इसका जो है प्रोडक्शन हो जाती है। द कार्टिकोस्टेरॉइड आर सिंथेसाइज फ्रॉम कोलेस्ट्रॉल विद इन द एड्रिनल कॉर्टेक्स। जो कार्टिकोस्टेरॉइड होते हैं वो किससे बनते हैं, कोलेस्ट्रॉल से बनते हैं, कहाँ पे, एड्रिनल कॉर्टेक्स में। एल्डोस्टेरॉन एंड कार्टिकोस्टेरॉन शेयर द फर्स्ट पार्ट ऑफ दियर बायोसिंथेटिक पाथवे। एल्डोस्टेरॉन है
या कार्टिसोल है, कार्टिकोस्टेरॉन है, तो उसमें जो इनिशियल पाथवे होता है वो सेम होता है, या इनिशियल जो पार्ट होता है वो सेम होता है, क्योंकि उसमें दोनों में जो कंपोनेंट्स होते हैं वो सेम है, लेकिन इन पे जो है वो चेंज हो जाता है। द लास्ट पार्ट इज आइदर मीडिएटेड बाय द एल्डोस्टेरॉन सिंथेज, जो कि एक एंजाइम है, किसके लिए? एल्डोस्टेरॉन के लिए, आर बाय द 11 बीटा हाइड्रोक्सिलेज, जो कि किसके लिए? कार्टिकोस्टेरॉन के लिए। इन्हीं एंजाइम के जरिए इसको मीडिएट किया जाता है और इसकी सिंथेसिस होती है। अगर डायग्राम है उसमें सब कुछ क्लियर है। वही अगर हम दोबारा रिपीट करें एक तरह से, कि बॉडी में कार्टिसोल का लेवल कम हो गया है, ब्लड में कार्टिसोल का लेवल कम हो गया है, उसके लिए जो है ये एज ए मैसेज काम कर रहा है, हाइपोथैलेमस को स्टिमुलेट कर रहा है, पैराविंट्रिकुलर जो न्यूक्लियस है वो सीआरएच रिलीज कर रहा है, सीआरएच जो है कार्टिकोट्रॉप्सिन को स्टिमुलेट करता है, वो एसीटीएच को रिलीज करता है। तो जब ये एसीटीएच आ जाता है किसके पास? एड्रीनल कार्टिक्स के पास, और उसमें कौन से वाले रीजन की अब हम बात करेंगे? जोना फिजिकोलेटा की, क्योंकि हम बात कर रहे हैं ग्लूकोकार्टिकॉइड की या कार्टिसोल की। तो ये रिसेप्टर के साथ जब अटैच हो जाता है, ये रिसेप्टर हमारे पास नेचर में जीएस है, स्टिमुलेटरी है, तो ये क्या करते हैं, ये हमारे मेम्ब्रेन में, इसी सेल के मेम्ब्रेन में मौजूद एक एंजाइम जिसको हम कहते हैं एडिनाइल साइकलेज, इन्हें स्टिमुलेट कर देता है। तो एडिनाइल साइकलेज एटीपी को कन्वर्ट कर देता है साइकलिक एएमपी में। ये साइकलिक एएमपी क्या कर रहा है, ये स्टिमुलेट कर रहा है या इंक्रीज कर रहा है लेवल ऑफ किसकी? प्रोटीन काइनेज ए के। ये जो प्रोटीन काइनेज ए है ये कौन से एक्शन करता है, हम इसको पढ़ेंगे। पहले हमने इसको पढ़ना है कार्टिसोल को। कार्टिसोल जो है इसकी परमिशन किससे होती है? कोलेस्ट्रॉल से होती है, यानी सबसे पहले कोलेस्ट्रॉल कन्वर्ट हो जाता है प्रिग्निनोलोन में, फिर प्रिग्निनोलोन कन्वर्ट हो जाता है प्रोजेस्टेरॉन में, एंड प्रोजेस्टेरॉन जो है वो कन्वर्ट हो जाता है 17 हाइड्रोक्सी प्रोजेस्टेरॉन में, एंड 17 हाइड्रोक्सी प्रोजेस्टेरॉन जो है वो 11 डीऑक्सी कार्टिसोल में कन्वर्ट हो जाता है, और फिर 11 डीऑक्सी कार्टिसोल जो है वो कार्टिसोल में कन्वर्ट हो जाता है। अब ये जो स्टेप्स हो रहे हैं ये एंजाइम्स के जरिए होते हैं, और वो एंजाइम जो है स्टिमुलेट हो जाते हैं किसकी वजह से? प्रोटीन काइनेज एंजाइम की वजह से। तो ये यहाँ पे एज स्टिमुलेटर काम कर रहा है, ये एंजाइम ये इन्हें स्टिमुलेट कर देता है ताकि इसकी कन्वर्जन जो है कोलेस्ट्रॉल की कन्वर्जन वो प्रेग्निनोलोन में हो जाए, प्रेग्निनोलोन की जो कन्वर्जन है वो प्रोजेस्टेरॉन में हो जाए, प्रोजेस्टेरॉन की कन्वर्जन 11 हाइड्रोक्सी प्रोजेस्टेरॉन में हो जाए, एंड 11 हाइड्रोक्सी प्रोजेस्टेरॉन की कन्वर्जन 11 बीटा डीऑक्सी कार्टिसोल में हो जाए, और ये 11 बीटा डीऑक्सी कार्टिसोल जो है ये कन्वर्ट हो जाए किसमें? कार्टिसोल में। जब ये कार्टिसोल रिलीज हो जाता है या इसकी सिंथेसिस हो जाती है, तो ये हमारे सर्कुलेशन में शामिल हो जाता है। अब सर्कुलेशन में शामिल होने की के बाद मुख्तलिफ एरियाज पे या मुख्तलिफ टारगेट एरियाज पे ले जाने के लिए यहाँ पे एक प्रोटीन होता है जिसको हम कहते हैं सीबीजी प्रोटीन, कार्टिकोट्रोपिन बाइंडिंग ग्लोबुलिन, दूसरा नाम इसका है ट्रांसकार्टिन, ठीक है। 75% इसका ट्रांसपोर्ट सीबीजी के जरिए होता है, जबकि 25% जो है कार्टिसोल का ट्रांसपोर्ट वो एल्ब्यूमिन के जरिए होता है। सपोज ये हमारे पास कार्टिसोल है, जब ये मसल के पास चला जाता है और बोन के पास चला जाता है, तो वही पे क्या कर रहा था? प्रोटीन का कैटाबॉलिज्म कर रहा था, क्योंकि यही पे ये स्टिमुलेशन कर रहा है प्रोटीएज एंजाइम की। ये प्रोटीएज एंजाइम प्रोटीन को उसके बेसिक यूनिट में कन्वर्ट कर देता है, और प्रोटीन का बेसिक यूनिट क्या है? अमाइनो एसिड है। अगर हम बात करें एडिपोज टिश्यूज की, तो एडिपोज टिश्यूज पे जाने के बाद कार्टिसोल क्या कर रहा था? लिपिड की कैटाबॉलिज्म कर रहा था, उसे बेसिक यूनिट में कन्वर्ट कर रहा था ग्लाइसरोल में एंड फैटी एसिड में। तो ये ग्लाइसरोल एंड अमाइनो एसिड सर्कुलेशन के जरिए हमारे लीवर में चले जाते हैं, एंड लीवर में जाने के बाद ये कन्वर्ट हो जाते हैं ग्लूकोज में, जिसको हम कहते हैं ग्लूकोनियोजेनेसिस, यानी यहाँ पे हम ग्लूकोज को बना रहे हैं नॉन कार्बोहाइड्रेट प्रोडक्ट से, इसलिए इसको ग्लूकोनियोजेनेसिस कहते हैं। यहाँ पे कार्टिसोल हमारे मसल में क्या कर रहा है? जो स्टोर ग्लूकोज है, तो स्टोर ग्लूकोज को हम क्या कहते हैं? ग्लाइकोजन कहते हैं। इन्हीं ग्लाइकोजन की ब्रेक डाउन कर देता है, लाइसिस करता है, और इसी प्रोसेस को हम कहते हैं ग्लाइकोजिनोलाइसिस। यही पे ये ग्लाइकोजिनोलाइसिस के जरिए ग्लूकोज में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। तो ग्लूकोज का लेवल बढ़ाने की कोशिश कर रहा है, जबकि इस वाले एरिया पे लीवर में
ये क्या करता है, यहाँ पे ग्लूकोजिनेसिस कर रहा है, यानी ग्लाइकोजिनोलाइसिस जो हो रहा था उसे इनहिबिट कर रहा है। क्या कर रहा है, स्टोर कर रहा है जो ग्लूकोज था एक्सेस अमाउंट में, उन्हें यही पे स्टोर करने की कोशिश करता है। अगर हम बात करें कार्टिसोल का ओवरऑल फंक्शन का, तो हमारे पास क्या है, ग्लूकोनियोजेनेसिस है, यानी हमारे ब्लड में इंक्रीज करना है किसका, ग्लूकोज का लेवल। तो ग्लूकोज के फॉर्मेशन को क्या कहते हैं, ग्लूकोनियोजेनेसिस कहते हैं। अब इसी ग्लूकोनियोजेनेसिस की वजह से हमारे ब्लड में ग्लूकोज का लेवल बढ़ेगा, जिसको हम कहते हैं हाइपरग्लाइसीमिया। अगर हम बात करें कार्टिसोल के हमारे इम्यून सिस्टम पे एक्शन का, तो ये क्या करता है, हमारे इम्यून सिस्टम में सर्टन सेल्स को ही सप्रेस करता है, ताकि वो सेल्स हिस्टामिन, ल्यूकोटेरोन, प्रोस्टाग्लैंडिन या इंटरल्यूकिन को रिलीज ना करे, क्योंकि ये केमिकल क्या कर रहे थे, इन्फ्लेमेशन कास कर रहे थे, और उसी इन्फ्लेमेशन को हमने क्या करना है, सबसाइड करना है, डिक्रीज करना है। तो वो काम किसका है, कार्टिसोल का है। तो पहले यहाँ तक जो एक्शन होता है, यहाँ तक प्रोजेस्टेरॉन तक, वो कार्टिसोल कार्टिसोल का कन्वर्जन प्रिग्निनोलोन में, और प्रिग्निनोलोन का कन्वर्जन प्रोजेस्टेरॉन में, यहाँ तक जो एक्शन है, पार्ट है, ये एल्डोस्टेरॉन एंड कार्टिसोल के लिए सेम है। फिर इसके बाद यहाँ पे चेंजेस होती है, यहाँ पे एंड में कार्टिसोल बनता है, जबकि एल्डोस्टेरॉन वाले पाथवे में यहाँ पे एंड पे एल्डोस्टेरॉन बनता है। तो अगर हम इसी डायग्राम में डिस्कस करें, ये हमारे पास कोलेस्ट्रॉल है, इसी कोलेस्ट्रॉल की कन्वर्जन होती है प्रिग्निनोलोन में, यही कोलेस्ट्रॉल है, इसकी कन्वर्जन हो रही है प्रिग्निनोलोन में, यही प्रिग्निनोलोन फिर कन्वर्ट हो जाते हैं प्रोजेस्टेरॉन में, यहाँ पे भी प्रोजेस्टेरॉन में कन्वर्ट हो रहा है, ठीक है। लेकिन फिर चेंज जो आता है वो यहाँ से शुरू हो जाता है, जिस तरह हमने पहले वाले स्लाइड में पढ़ा कि जो पहला वाला पार्ट है वो शेयर कर रहे हैं, वो सेम है, लेकिन जो लास्ट वाला पार्ट है वो चेंज होता है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे जो है 11 बीटा वो डीऑक्सीकार्टिसोल बन रहा है, और उसके बाद कार्टिसोल बनता है, जबकि यहाँ पे वही प्रोजेस्टेरॉन है, लेकिन वो कन्वर्ट हो जाता है डीऑक्सीकार्टोकोस्टेरॉन में, और वही डीऑक्सीकार्टिकोस्टेरॉन कन्वर्ट हो रहा है कार्टिकोस्टेरॉन में, एंड ये कार्टिकोस्टेरॉन जो है ये बाद में एल्डोस्टेरॉन में कन्वर्ट हो जाता है। तो यहाँ तक यानी पहला वाला पार्ट जो है वो अगर कार्टिसोल के लिए या एल्डोस्टेरॉन के लिए, तो वो सेम है, जबकि ये रिमेनिंग वाला जो पोर्शन होता है, लास्ट वाला पार्ट होता है, ये अलग होता है। तो लास्ट वाले पार्ट की वजह से यहाँ पे कार्टिसोल बनता है कार्टिसोल वाले पाथवे में, जबकि अल्डोस्टेरॉन बन जाता है अल्डोस्टेरॉन वाले पाथवे में। रेगुलेशन ऑफ सिंथेसिस, इन्हें ग्लूकोकार्टिकॉइड का जो रिलीज है वो कौन कंट्रोल कर रहा है, सिंथिसाइज एंड रिलीज अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ ACTH इंटीरियर पिच्यूटरी, जिसको हम कहते हैं हाइपोथैलेमिक पिच्यूटरी एड्रिनल एक्सिस, यानी जो हाइपोथैलेमस है वो मैसेज देता है पिच्यूटरी को, पिच्यूटरी मैसेज देता है एड्रिनल ग्लैंड को, और उसके बाद जो है सिक्रीशन होती है, रेगुलेटेड बाय CRH फ्रॉम हाइपोथैलेमस एंड बाय फीडबैक लेवल ऑफ ब्लड कंसंट्रेशन। इसका जो सिक्रीशन है वो कहाँ से रेगुलेट हो रहा है, उसका पहला इनिशियल जो स्टिमुलस है वो आपका ब्लड लेवल है। तो अगर आपके ब्लड में इन्हीं स्टीराइड, इन्हीं हार्मोन का लेवल कम है, तो ये आपको आपके हाइपोथैलेमस को मैसेज देगा, आपका हाइपोथैलेमस आपके इंटीरियर पिट्यूटरी को मैसेज देगा, आपका इंटीरियर पिट्यूटरी आपके एड्रिनल ग्लैंड को मैसेज देगा, एंड आपका एड्रिनल ग्लैंड जो है वो क्या करेगा, इसी हार्मोन ग्लूकोकार्टिकॉइड को रिलीज करेगा, तो ये आपके ब्लड में आएगा। जब इसके आपके ब्लड में इसका लेवल मेंटेन हो जाता है, तो ये फिर क्या कर देता है, रेगुलेट कर देता है इन CRH के रिलीज को और इसी ACTH के रिलीज को। सपोज आप एक्सरसाइज कर रहे हैं, ठीक है, या आप स्ट्रेस में है, या हाइपोग्लाइसीमिया है, या आपका एक्सपोजर हो रहा है कोल्ड से, या हार्ट से, हीट से, तो क्या होता है, ये एज स्टिमुलस के तौर पे काम कर देता है, आपके हाइपोथैलेमस को मैसेज दे देता है, आपका हाइपोथैलेमस CRH को रिलीज कर देता है, आपका CRH जो है इंटीरियर पिट्यूटरी में मौजूद कॉर्टिकोट्रॉप सेल को स्टिमुलेट कर देता है कि आपने ACTH को रिलीज करना है, ACTH आपके एड्रिनल ग्लैंड को मैसेज देता है कि एड्रिनल कार्टिक्स वाले पोर्शन से आपने कार्टिसोल को रिलीज करना है। तो जब आपके कार्टिसोल का लेवल आपके ब्लड में मेंटेन हो जाता है, तो ये एज अ इनहिबिटर के तौर पे काम कर देता है, CRH का रिलीज भी ब्लॉक कर देता है एंड ACTH का रिलीज भी ब्लॉक कर देता है। ये वही वाला दोबारा रिपीट हुए स्लाइड। रेगुलेशन ऑफ सिंथेसिस अदर्स, यानी इसी पाथवे या इसी एक्सिस के अलावा वो कौन से रेगुलेटर्स हैं जो कि क्या कर रहे हैं, इसी हार्मोन की सिक्रीशन के लिए या सिंथेसिस के लिए रिस्पॉन्सिबल है, कंट्रोल बाय सर्केडियन रिदम। तो
सर्कैडियन रिदम यानी 24 आवर में होने वाली एक्टिविटीज के मुताबिक इसका जो सिक्रीशन है वो क्या है, डायरनल रिदम है, ये दिन के वक्त होता है, ठीक है। एंड मॉर्निंग में इसका लेवल जो है वो रेज होता है या इंक्रीज होता है। स्ट्रेस के दौरान इसका लेवल इंक्रीज हो जाता है, अगर आप हाइपोग्लाइसीमिया में है या फिजिकल स्ट्रेस है, एक्सरसाइज वगैरह कर रहे हैं, तो इसी दौरान भी इसका लेवल जो है फिर रिलीज होना शुरू हो जाता है, इसका लेवल बढ़ना शुरू हो जाता है, क्योंकि इस दौरान आपका जो डिमांड होता है वो इंक्रीज हो जाता है। अच्छा, अब रिलीज होने के बाद ग्लूकोकार्टिकॉइड या कार्टिसोल करता क्या है, इसके फिजियोलॉजिकल एक्शन क्या है, इसके फंक्शन कौन से हैं? तो इंक्रीज कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म, इसकी बात हमने पहले भी की कि क्या करता है, कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म को इंक्रीज कर देता है, ग्लूकोनियोजेनेसिस कर देता है, ब्रेक डाउन ऑफ प्रोटीन टू अमीनो एसिड, प्रोटीन को अमीनो एसिड में कन्वर्ट कर देता है, लिपिड को फैटी एसिड एंड ग्लाइसरॉल में कन्वर्ट कर देता है, फिर वही ग्लाइसरॉल और अमीनो एसिड जो है हमारे लीवर में कन्वर्ट हो जाते हैं किसमें, ग्लूकोज में, जिसको कहते हैं ग्लूकोनियोजेनेसिस। कार्टिसोल इनहिबिट ग्लूकोज अपटेक बाय टिश्यूज, क्या कर रहे हैं, आपके टिश्यूज को मना कर रहे हैं कि आपने ग्लूकोज को यूज नहीं करना है, आपने इसकी अपटेक नहीं करनी, क्योंकि मुझे ग्लूकोज का लेवल ज्यादा चाहिए, कहाँ पे, ब्लड में, मुझे हाइपरग्लाइसीमिया चाहिए। तो इसी वजह से ये एंटी इंसुलिन सिक्रीशन भी है, इंसुलिन के सिक्रीशन को भी इनहिबिट करता है, क्योंकि इंसुलिन क्या करता है, आपके ब्लड में जो ग्लूकोज होता है उसे आपके टारगेट एरियाज पे या आपके बॉडी में स्टोर करने के लिए मुख्तलिफ एरियाज पे लेके जाता है। और कार्टिसोल क्या चाहता है, कार्टिसोल ग्लूकोज का लेवल चाहता है लेकिन आपके ब्लड में, आपके बॉडी के पार्ट्स में नहीं। इनहिबिट ग्लाइकोजिनोलाइसिस, तो ये ग्लाइकोजिनोलाइसिस करता है, यानी ग्लाइकोजन जो स्टोर ग्लूकोज है उसके कन्वर्ट होने को स्टॉप कर देता है, लेकिन कहाँ पे, आपके लीवर में, जबकि इसी प्रोसेस को ये स्टिमुलेट करता है आपके मसल में। प्रोटीन केटाबॉलिज्म मेटाबॉलिज्म करता है, तो प्रोटीन मेटाबॉलिज्म में फिर कौन सा मेटाबॉलिज्म होता है, केटाबॉलिज्म वाला पोर्शन होता है, क्योंकि मेटाबॉलिज्म दो तरह का है, एनाबॉलिज्म है एंड केटाबॉलिज्म है, तो ये प्रोटीन का केटाबॉलिज्म करता है, केटाबॉलिक है नेचर में, इसे कन्वर्ट कर देता है अमाइनो एसिड में, और फिर वही अमाइनो एसिड हमारे लीवर में ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाते हैं। नेगेटिव नाइट्रोजन बैलेंस रखता है, क्योंकि जब ब्रेकडाउन होती है प्रोटीन का, तो प्रोटीन के तो एक साइड पे हमारे पास NH3 ग्रुप है और दूसरे साइड पे हमारे पास कार्बोक्सिलिक ग्रुप है, तो इस दौरान नाइट्रोजन की सिक्रेशन भी होती है, तो ये क्या करता है, नेगेटिव नाइट्रोजन बैलेंस रखता है, हमारी बॉडी से इसी नाइट्रोजन को निकालता भी है ताकि हमारे बॉडी में एकमुलेट ना हो जाए। लिपिड की मेटाबॉलिज्म करता है, तो लिपिड को बेसिक यूनिट यानी ट्राइग्लाइसराइड में कन्वर्ट हो जाता है, और ट्राइग्लाइसराइड फिर कन्वर्ट हो जाता है हमारे पास फैटी एसिड में एंड ग्लाइसरॉल में, तो लिपिड की भी कैटाबॉलिज्म करता है। एंटी इंफ्लेमेटरी है, तो माइग्रेशन एंड एक्टिविटी ऑफ एमिनेस पाली मार्पस, जो पाली मार्पस जो न्यूक्लियर सेल्स हैं हमारे ल्यूकोसाइट्स हैं, उन्हें क्या कर देता है, इनहिबिट कर देता है कि आपने अपनी एक्टिविटी शो नहीं करनी है, क्योंकि इनकी एक्टिविटी क्या है, इन्फ्लेमेशन है, तो हमारा बॉडी में जो कार्टिसोल होता है वो इसी इन्फ्लेमेशन को स्टॉप करके रख देता है, इसलिए इसकी जो एक्टिविटी है यहाँ पे वो क्या है, एंटी इन्फ्लेमेटरी है। एंटी एलर्जिक है, हाइपर सेंसिटिविटी को क्या करते हैं, डिले कर देता है, क्योंकि हाइपर सेंसिटिविटी या एलर्जी के दौरान हिस्टामिन रिलीज हो जाता है, और वो हिस्टामिन क्या करता है, वेजोडाइलेशन करता है, ब्रेडिकाइनिन रिलीज होता है, और वो ब्रेडिकाइनिन क्या करता है, ब्रेडिकार्डिया काज कर देता है, तो उसी हिस्टामिन एंड ब्रेडिकाइनिन के लेवल को या उसके रिलीज को ब्लॉक कर देता है ताकि हमारे बॉडी में वेजोडाइलेशन काज ना करे और ये जो है ब्रेडिकार्डिया काज ना करे, इसलिए इस एंटी एलर्जी के तौर पर भी इसका एक्शन होता है या फंक्शन होता है। इम्यूनो सप्रेसेंट है, यानी हमारे बॉडी में एंटीबॉडीज के जो सिक्रीशन होता है या प्रोडक्शन होता है उसे स्टॉप कर देता है, इनहिबिट कर देता है, तो उसके इनहिबिशन की वजह से फिर हमारा जो सिस्टम होता है, डिफेंस सिस्टम होता है, वो हमारे बॉडी में मौजूद ऑर्गन या किसी पार्ट के अगेंस्ट जो है अपनी एंटीबॉडीज प्रोड्यूस नहीं करता, इसलिए इम्यून सप्रेशन काम करता है। सप्रेस द डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज़ेस इन लिम्फोसाइट, लिम्फोलाइसिस हेल्प इन मैनेजमेंट ऑफ टिश्यू ग्राफ्ट रिजेक्शन। अब अगर आपने एक न्यू ऑर्गन जो है वो ट्रांसप्लांट किया है, तो हो सकता है, बल्कि वो हो जाता है उसका रिजेक्शन, क्योंकि तो हमारे बॉडी का हिस्सा नहीं होता, हमारा इम्यून सिस्टम उसके अगेंस्ट एंटीबॉडीज प्रोड्यूस कर देता है, तो ये जो कार्टिसोल होता है ये क्या कर देता है, उसी हमारे इम्यून सिस्टम को सप्रेस करके रखता है कि आपने इसी ट्रांसप्लांट होने वाले या ग्राफ्ट होने वाले अर्गन के बारे में जो है उसके मुताबिक एंटीबॉडीज प्रोड्यूस नहीं करनी है। एंटी इन्फ्लेमेटरी एक्शन इसका किस तरह से होता है, जिस तरह हमने पहले डिस्कस किया कि ये एंटी इन्फ्लेमेटरी है नेचर में, तो ये एंटी इन्फ्लेमेटरी नेचर इसका किस बेस पे है,
The most important therapeutic properties of the glucocorticoids are their potent anti-inflammatory and immunosuppressive activities. ये क्या है हमारे पास नेचर में एंटी इन्फ्लेमेटरी है एंड इम्यून सप्रेसेंट है क्योंकि हमारे इम्यून सिस्टम को सप्रेस करके रखते हैं। लेकिन अगर हम बात करें तो इसकी जो क्लासिफिकेशन है शॉर्ट एक्टिंग के जो एंटी इन्फ्लेमेटरी एबिलिटी है वो कम है इस कंपेयर टू इंटरमीडिएट और इंटरमीडिएट की कम है इस कंपेयर टू लॉन्ग एक्टिंग। दीज थेरापेटिक इफेक्ट ऑफ ग्लूकोकार्टिकॉइड आर द रिजल्ट ऑफ अ नंबर ऑफ एक्शन द लोअरिंग ऑफ सर्कुलेटिंग लिम्फोसाइट इज नोन टू प्ले अ रोल। ये क्या करता है जो हमारे बॉडी में डब्ल्यू बी सीज होते हैं उनके लेवल को डिक्रीज कर देता है या उन्हें सप्रेस करके रखता है कि आपने एंटीबॉडीज प्रोड्यूस नहीं करनी है, इसलिए ये एज अ एंटी इंफ्लेमेटरी या इम्यून सप्रेशन के तौर पर काम करते हैं। In addition, these agents inhibit the ability of leukocyte and macrophages to respond to antigen. साथ में ये क्या कर रहे हैं एंटी इन्फ्लेमेटरी एक्शन की जो हम बात कर रहे हैं वो ये है कि ये हमारे हमने पहले इस स्लाइड में दो चीजों की बात की है कि इम्यूनो सप्रेशन एंड एंटी इन्फ्लेमेशन। तो ये ऊपर वाला जो स्टेटमेंट है वो है इम्यूनो सप्रेशन के हवाले से कि क्या करते हैं हमारे जो सर्कुलेटिंग लिम्फोसाइट होते हैं डब्ल्यू बी सीज होते हैं उन्हें सप्रेस करके रखते हैं कि आपने कोई एक्शन शो नहीं करना है। तो ये हमारे पास इम्यूनो सप्रेशन सप्रेसिव एक्शन है। लेकिन जो एंटी इन्फ्लेमेटरी एक्शन है वो इसका इस तरह से होता है कि जो भी ल्यूकोसाइट है डब्ल्यू बी सी है ठीक है वो रिस्पांस दे रहे हैं हमारे बॉडी में एंटर होने वाले एंटीजन को। वो रिस्पांस क्या होता है वो इन्फ्लेमेशन होता है। तो वो इन्फ्लेमेशन किसके फॉर्म में होता है स्वेलिंग के फॉर्म में होता है पेन होता है रेडनेस होती है हीट होता है ठीक है। तो ये जो ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स होते हैं वो इन्हीं एक्शन को खत्म करेंगे। वो किस तरह से खत्म करेंगे जो चीज हमारे बॉडी के अंदर ये इन्फ्लेमेशन काज कर रहे हैं उन्हें ब्लॉक करने से। तो वो इन्फ्लेमेशन कौन काज करता है ल्यूकोसाइट काज करते हैं। तो ये क्या करते हैं उन्हीं ल्यूकोसाइट को ब्लॉक कर देते हैं तो फिर वो इन्फ्लेमेशन काज नहीं कर सकते। इसलिए इस एंटी इन्फ्लेमेटरी के तौर पर हम ग्लूकोकॉर्टिकॉइड को यूज करते हैं। दे इनहिबिट फॉस्फोलाइपेज A2 विच ब्लॉक द रिलीज ऑफ एराकिडोनिक एसिड द प्रिकर्सर ऑफ द प्रोस्टाग्लैंडिन एंड लेकोटेरान फ्रॉम मेम्ब्रेन बाउंड फॉस्फोलिपिड। जब भी इन्फ्लेमेशन का प्रोसेस होता है तो इन्फ्लेमेशन के प्रोसेस में ये होता है कि जो सेल्स होते हैं उसका जो मेम्ब्रेन होता है फॉस्फोलिपिड लिपिड बाइलेयर मेम्ब्रेन होता है वो कन्वर्ट हो जाता है किसमें एराकिडोनिक एसिड में एक एंजाइम के जरिए जिसको हम कहते हैं फॉस्फोलाइपेज टू। तो ये जो फॉस्फोलिपिड होता है कन्वर्ट हो जाता है एराकिडोनिक एसिड में फॉस्फोलाइपेज टू के जरिए और फिर जो एराकिडोनिक एसिड होता है ये प्रिकर्सर है यानी इससे बनते हैं प्रोस्टाग्लैंडिन एंड लिकोटेराइन। तो प्रोस्टाग्लैंडिन दो तरह के होते हैं एक गुड़ होता है एक बेड होता है। जो बेड होता है वो पेन प्रोड्यूस करता है जो गुड़ होता है वो हमारे स्टमक में लेयर बना देता है हमारे स्टमक के जो इंटीरियर साइड है उस पर लेयर बना देता है ठीक है। अब जब हम स्टॉप करेंगे फॉस्फोलाइपेज A2 को तो जो फॉस्फोलिपिड था लिपिड बाइलेयर था उसकी कन्वर्जन नहीं होगी एराकिडोनिक एसिड में। तो जब एराकिडोनिक एसिड में उसकी कन्वर्जन नहीं होगी तो प्रोस्टाग्लैंडिन में कन्वर्ट नहीं होगा और लिकोटेरान में कन्वर्ट नहीं होगा। इसलिए इसका जो एंटी इंफ्लेमेटरी एक्शन है इसी तरीके से भी है यानी ये इनहिबिट करता है फॉस्फोलाइपेज 2 को। तो फॉस्फोलाइपेज A2 की जब इनहिबिशन होती है एराकिडोनिक एसिड नहीं बनता एराकिडोनिक एसिड के ना होने की वजह से फिर प्रोस्टाग्लैंडिन एंड लिकोटेरान नहीं बनते क्योंकि ये जो प्रोस्टाग्लैंडिन है एंड लिकोटेरान ये हमारे पास क्या है इंफ्लेमेटरी मीडिएटर है इंफ्लेमेशन काज करते हैं। द डिक्रीज प्रोडक्शन ऑफ प्रोस्टाग्लैंडिन एंड लिकोटेरान इज बिलीव टू बी सेंट्रल टू द एंटी इंफ्लेमेटरी एक्शन यानी जब आप इनकी प्रोडक्शन को डिक्रीज कर देते हैं तो इसका प्रोडक्शन किस तरह से डिक्रीज हो जाता है जब आप फॉस्फोलाइपेज A2 को ब्लॉक कर देते हैं क्योंकि वो एंजाइम क्या कर रहा था जो फॉस्फोलिपिड था उसको कन्वर्ट कर रहा था एराकिडोनिक एसिड में और वही एराकिडोनिक एसिड फिर कन्वर्ट हो रहा था प्रोस्टाग्लैंडिन में एंड ल्यूकोटेराइन में। Lastly, these agents influence the inflammatory response by stabilizing mast cell and basophil membrane, resulting in decreased histamine release. क्योंकि जो मास्ट सेल होते हैं बेसोफिल होते हैं वो किसको रिलीज करते हैं हिस्टामिन को रिलीज करते हैं और हिस्टामिन क्या कर रहा था वेजोडाइलेशन कास कर रहा था। इसी वेजोडाइलेशन की वजह से जो ब्लड प्रेशर है वो डाउन हो जाता है।
इस एंटी इंफ्लेमेटरी के तौर पे भी काम करते हैं ग्लुकोकार्टिकॉइड, और यही भी इन्हीं सेल यानी मास्ट सेल एंड बेसोफिल को क्या कर रहा है, इनहिबिट कर रहा है, स्टेबलाइज कर रहा है कि आपने हिस्टामिन को रिलीज नहीं करना है। तो जब हिस्टामिन का रिलीज नहीं होगा, वैसोडाइलेशन नहीं होगा। अच्छा, अगर हम इसके इफेक्ट की बात करें कार्डियोवास्कुलर सिस्टम पे, तो ये एज अ पॉजिटिव आइनोट्रॉपिक के तौर पे काम कर रहे हैं, क्योंकि कार्टिसोल जो है ये क्या करता है, अगर हम उसी वाले स्लाइड की तरफ चले जाए, पहले जो स्लाइड था उसके सिंथेसिस का, इसी में क्लियरली मौजूद है कि ये क्या करता है, ये जो कार्टिसोल होता है, एड्रिनर्जिक रिसेप्टर्स जो होते हैं यानी सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम के जो रिसेप्टर्स होते हैं, उनकी सेंसिटिविटी इंक्रीज कर देता है, ताकि इसके साथ जो नार इपिनिब्रिन है या इपिनिब्रिन है, इसकी अटैचमेंट ज्यादा हो। तो इसकी अटैचमेंट जब ज्यादा होती है, जाहिर बात है क्या होगा, अगर हम ब्लड वेसल्स की बात करें तो ब्लड वेसल में तो अल्फा-1 रिसेप्टर मौजूद है, जब उसके साथ नार इपिनिब्रिन की अटैचमेंट होती है, वेजो कंस्ट्रक्शन होता है, तो वेजो कंस्ट्रक्शन की वजह से क्या हो जाता है, टोटल पेरिफेरल रेजिस्टेंस इंक्रीज हो जाता है, और टोटल पेरिफेरल रेजिस्टेंस के इंक्रीज की वजह से ब्लड प्रेशर इंक्रीज हो जाता है। ठीक है, तो अगर ये हमारे पास एक तरह से क्या है, पॉजिटिव आइनोट्रॉपिक के तौर पे काम कर रहा है, यानी कार्डियक की जो एक्टिविटीज है, कार्डियक मसल्स की जो एक्टिविटीज है, कंट्रक्शन है, वो बढ़ाता है, तो ये हमारे पास नेचर में क्या है, पॉजिटिव आइनोट्रॉपिक है। साथ में एमसीक्यूज में अक्सर आता है कि क्या करता है, शॉर्टन पीआर इंटरवल, आपके एसए नोड एंड एबी नोड के दरमियान जो इम्पल्स जाता है उसके टाइम को कम कर देता है। तो जब आपके पास टाइम कम हो जाता है, वो मैसेज जल्दी जल्दी जाता है, वो मैसेज जल्दी जल्दी चला जाता है, इसलिए ये क्या कर देता है, इस इंटरवल को कम कर देता है, एंड इंक्रीज सेंसिटिविटी ऑफ वास्कुलर रिस्पॉन्स टू एड्रिनलिन एंड नार एड्रिनलिन, जो हमने वही पिक्चर में दिखा दिया कि क्या कर रहा है, सेंसिटिविटी को बढ़ा देता है वास्कुलर एरियाज पे जो रिसेप्टर्स मौजूद होते हैं एड्रिनर्जिक के, किसके लिए, एड्रिनलिन या नार एड्रिनलिन या इपिनिफ्रिन या नार इपिनिफ्रिन के लिए, इसके सेंसिटिविटी को इंक्रीज कर देता है। ब्लड वॉल्यूम इन एज इंक्रीज, ये क्या कर देता है, इज अ रिजल्ट ब्लड वॉल्यूम इंक्रीज हो जाता है, और वो ब्लड वॉल्यूम का जो इंक्रीज करना था वो किसका काम था, वो तो अल्डोस्टेरॉन का काम था, इसलिए ये एज अ अल्डोस्टेरॉन लाइक कैरेक्टरिस्टिक भी रखते हैं, जो ग्लूकोकार्टिकॉइड्स हैं ये अल्डोस्टेरॉन लाइक एक्टिविटीज भी रखते हैं, और मोस्टली जो शॉर्ट एक्टिंग ग्लूकोकार्टिकॉइड्स है उन्हीं में ये जो अल्डोस्टेरॉन लाइक एक्टिविटीज है, वो मौजूद होते हैं। अगर इसी एक्टिविटी की वजह से वो ब्लड प्रेशर इंक्रीज हो जाता है, हाइपरटेंशन हो जाता है, तो उसको हम कहते हैं स्टीराइड इंड्यूस हाइपरटेंशन, क्योंकि ये किसकी वजह से हुआ है, स्टीराइड की वजह से जो है ये हाइपरटेंशन हुआ है, ब्लड प्रेशर में इंक्रीज आया है।